कहने में तो मिल पीक का छोटा भाई है, लेकिन कभी कभी यहाँ पीक से भी ज्यादा बंदे आ जाते हैं। लेकिन आज ऐसा बिल्कुल भी नहीं हुआ। मुश्किल से 2-3 बंदे ही आए होंगे यहाँ, और बस यही चाहिए था, क्योंकि अभी ना यहाँ पे एक सीक्रेट जगह पर जाके उनको मारेंगे, मजा आएगा। वैसे एक बंदा गया तो अभी बारी आती है एक भारी भरकम तोप का गोला नहीं बल्कि हल्का फुल्का नेट फेंकने की। इससे एक बंदा नॉक भी हो चुका है। फिर बिना किसी देरी के उस सीक्रेट प्लेस पर चलते हैं। बस वो उसके पहले रिवाइव होके हमें ना मार दे, वरना छोटी नहीं बहुत बड़ी वाली प्रॉब्लम हो जाएगी। बॉडी बॉडी भर दिया। अब जब तक ये लोग रिवाइव देने में मेडकिट वगैरह लगाने में बिजी रहेंगे, तब तक हम जंप करके इस ट्रक के ऊपर लेट जाएंगे और उन सबको एक एक करके मार देंगे, एकदम प्रो प्लेयर की तरह। अभी हम तो रेडी है, बस अब देरी है तो सिर्फ उनके यहाँ पर आने की और हमारे हाथ से हेडशॉट खाने की। क्या भाई आपने क्या सोचा था कि हम यहाँ से चले गए? बिल्कुल भी नहीं, और आप भी मरोगे 1 सेकंड। भाई इससे घटिया जगह हमने आज तक नहीं